खूबसूरत से नज़ारे लेते हुए मैं पहुंच गई खेत में जाकर मैंने ज़मीन को गीला किया और फिर कपास का बीज लगा दिया। बीज लगाकर ऊपर मिट्टी डाल दी। कुछ दिनों के बाद इस तरह का पौधा तैयार हो जाता है। पौधे को ज़मीन से निकाल कर दूसरी जगह पर लगा देती हूँ और पानी भी दे देती हूँ। कुछ दिनों के बाद पौधा बड़ा हो जाता है और मैं इसकी साफ सफाई कर लेती हूँ। बस फिर क्या था, कपास निकालने का टाइम आ जाता है। कपास को पौधे से निकाल लेती हूँ, इकट्ठी कर लेती हूँ, इकट्ठी करके घर ले जाती हूँ। दोस्तों, ये काम बहुत मेहनत वाला है। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करो।